हेलो यूपीएससी एस्पिरेंट्स। मुझे पता है आप लोग रात दिन पढ़ाई कर रहे हो। आपको जरूरत है इम्यूनिटी बूस्टर्स की, जिससे आपको सर्दी जुकाम खांसी से बचे रहो और आपकी पढ़ाई अच्छी तरह से चलती रहे। तो हम आपके लिए लाए हैं विटामिन सी और आयरन से भरपूर आंवले की खट्टी मीठी लौंजी। गुड़ के साथ इसमें आयरन की मात्रा और भी बढ़ जाती है। बहुत ही आसान है बनाना। आप इसे एक बार बनवाकर फ्रिज में रखवा लो। 4 महीने तक चलेगी आपकी ये लौंजी। बहुत ही मजेदार होती है। आप इसे पराठे के साथ, ब्रेड के साथ खा सकते हैं। बढ़ते बच्चों को, खेलने वाले बच्चों को मेडल जीतने के लिए चाहिए आंवला, जो बढ़ाएगा उनकी इम्यूनिटी। यहाँ हमने लिए हैं विटामिन सी और आयरन से भरपूर 15 के करीब हरे हरे आंवले, आयरन से भरपूर 1 कटोरी गुड़ और 1 कटोरी मिश्री। मिश्री से चटनी का कलर बहुत बढ़िया आने वाला है। अब हम ले रहे हैं अचार वाले सारे मसाले, जो हमारी चटनी को और भी बढ़िया बना देंगे। 1 चम्मच काला नमक, 1 चम्मच कलौंजी, 1 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच भुना जीरा, 1 चम्मच लाल मिर्च, 1 चम्मच गरम मसाला। चलिए बनाना शुरू करते हैं हमारी मजेदार आंवले की लौंजी। पहले एक कुकर लेते हैं, उसमें आधा ग्लास पानी डालते हैं और इसमें डालते हैं हरे हरे आंवले। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक और रंग लाने के लिए आधा चम्मच हल्दी। हम इस पानी को बाद में यूज भी करने वाले हैं। आंवले उबालने के लिए हम कुकर में लगाएंगे 3 सीटी। आंवले हमारे उबलकर तैयार हो गए हैं। इन्हें हमने एक बाउल में ले लिया है और आंवले का पानी कटोरी में निकाल लिया है, जिसे हम बाद में इस्तेमाल करने वाले हैं। आंवले को बहुत अच्छी तरह से उबाल लिया है हमने। जब आंवले गल जाते हैं तो उनकी फांकें खुलने लगती हैं। अब हम आंवलों में से गुठली निकालेंगे। देखिए कितने आराम से गुठली निकल रही हैं। सारे आंवलों में से धीरे धीरे निकाल दो। अब हम कढ़ाई गर्म होने रखेंगे। उसमें लेंगे हम 1 बड़ा चम्मच सरसों का तेल। बहुत अच्छी खुशबू देता है। तेल गर्म होने पर हम इसमें डालेंगे 2 चुटकी हींग। पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। फिर डालेंगे इसमें 1 चम्मच कलौंजी यानी काला जीरा। अब 1 चम्मच सौंफ। इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, इसे जरूर डालना। अब इन्हें थोड़ा सा भून लेते हैं। थोड़ा भुनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे उबले हुए आंवले, जिनकी हमने फांकें अलग अलग कर ली थी, और अब इन्हें चलाना शुरू करेंगे, मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं काला नमक 1 चम्मच, लाल मिर्च कलर देने के लिए आधा चम्मच, भुना जीरा 1 चम्मच, गरम मसाला 1 चम्मच, काली मिर्च 1 चम्मच। बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है इसका। अब सारे मसाले मिलाकर इसे अच्छी तरह से भूनेंगे और इसे चलाते रहिए धीमी धीमी आंच पर, जलने ना पाए। अब आंवलों को मैशर की हेल्प से मैश करेंगे। इस तरह से मैश कर लेंगे तो हमारे आंवले की चटनी गाढ़ी गाढ़ी बनेगी, बिल्कुल सॉस जैसी। ब्रेड पर भी स्प्रेड कर पाएंगे आप। हम डाल रहे हैं इसमें 250 ग्राम गुड़ और 250 ग्राम मिश्री। मिश्री की जगह चीनी भी ले सकते हैं। मैंने इसमें प्रसाद वाली मिश्री डाली है। गुड़ और चीनी से चटनी का रंग बहुत अच्छा आएगा। गुड़ और चीनी की मात्रा आंवले में ज़्यादा रखनी है। आंवला बहुत खट्टा होता है, तो मीठा ज़्यादा डालने से बच्चे बड़े खुश होकर मज़े से खाएंगे। अब हम डालेंगे इसमें आंवले का पानी और इसे मीडियम फ्लेम पर 6 से 7 मिनट तक पकाएंगे। आंवला आंखों के लिए, बालों और स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। सर्दी जुकाम से भी बचा कर रखता है। आंवला सर्दियों में जरूर खाना चाहिए, किसी ना किसी तरीके से। आयरन और विटामिन सी से भरपूर है ये चटनी।
डिलीशियस सी खट्टी मीठी चटनी। इस चटनी को बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हो। थोड़ा गाढ़ा होने दो, ठंडा होने पर तो ये वैसे भी गाढ़ी हो जाएगी और बहुत अच्छी बनेगी। चलिए इसे थोड़ा सा और पौष्टिक बना लेते हैं और अब इसमें डालते हैं 10 पतले कटे हुए बादाम और इसको थोड़ा और पकाते हैं। इस चटनी को कांच के बर्तन में रखना है, एयर टाइट बॉटल में भी रख सकते हैं। यूपीएससी वाले बच्चों, फटाफट मम्मी को वीडियो दिखाओ और अपने लिए आंवले की चटनी बनवाओ। जब भी भूख लगे खा सकते हो आप ब्रेड और पराठे के साथ। मेरी रेसिपी अगर पसंद आई हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करके जरूर बताना कैसी बनी आपकी आंवले की लॉन्च। शेयर भी जरूर करना दोस्तों के साथ।